नमस्कार मो प्रिया आपणकर हेल्थ एंड वेलनेस एक्सपर्ट एंड टुडेज टॉपिक इज हेल्थ रिस्क्स एसोसिएटेड विथ योर स्नोरिंग। बहुत लोगों को शोला बेले गोटे प्रॉब्लम फेस करिया पड़े एंड द प्रॉब्लम इज स्नोरिंग। राति हो कि दिन हो शोला पर इमिडिएट हो कि किसी समय पर से घुंगुड़ी मारिया स्टार्ट करते जोटा कि आउटसाइड एनवायरमेंट रे जे कहीं पाखे शोथे कि घर किए रही है तो से गोटे डिस्ट्राक्शन कर डिस्टर्ब कर एंड अन्य तो छाड़ू घुंगुड़ी मारिबा जो जो मैंने निजे घुंगुड़ी मारती से बहुत सारा हेल्थ प्रॉब्लम फेस करते एंड आम से हेल्थ प्रॉब्लम विषय ही आज कथा हाँ। फर्स्ट प्रॉब्लम रोचे इट ड्रग्स डाउन योर ऑक्सीजन लेवल इन ब्लड। नॉर्मली आम ब्लड रे 94 ରୁ 98% ऑक्सीजन थाए बट जदि जड़े घुंगुड़ी मार्च 30 सेकेंड घुंगुड़ी मारिबा जो से ऑक्सीजन लेवलटा कमिकी 80% हो जाए कि ताठू भी कमी जाए जोटा कि आम कि डेंजरस से आमको अटेंशन दबाक पड़ी था सो दैट कि आम ऑक्सीजन डेफिशिएंसी रू निजको सेफ रखिपर। सेकेंड वन इज योर हार्ट डिजीज। जो मैंने अधिका घुंगुड़ी मारी दे आर मोर प्रोन टू गेटिंग हार्ट डिजीजेस और हार्ट अटैक्स। थर्ड वन रहा आपणकर स्ट्रोक। स्नोरिंग इंटेंसिटी कौन करे डिपेंड करे तार पैसेज उपर। आमर बेकरी जो आर्टेरी रही से किसी फैट डिपोजिट हो जाए तो फैट डिपोजिट हेल्ले कौन हम ना तार जो पैसेज थाए आर्टेरी भीतर जो पैसेजटा थी से नैरो हो तो नैरो हो गले जब कम जगह देखिए जोरे पवनटा जीव तो साउंड भी जोरे हम तार इंटेंसिटी बढ़ीज और से इंटेंसिटीटा आपण को इन फ्यूचर स्ट्रोक करे। फोर्थ इश्यू रहा मेंटल हेल्थ कंसर्न। देखो घुंगुड़ी मारिबा जो आपण निज निद भी डिस्टर्ब हुए और जब प्रॉपर निद न हुए ताहले एटा कौन करे ना आपण पाखे इरिटेशन देखे क्रिएट करे मूड स्विंग्स कराए जोटा कि लैटर लीड करे एंजाइटी एंड डिप्रेशन। एवं जदि ये जिनस यही प्रॉब्लमटा लंबा समय पर रहा यहाँ आपण पाखे मेंटल इलनेस हिसाब से ही देखा जाए। ये सब रहा आपंकर पर्सनाल हेल्थ उपर आपको छाड़ी जदि स्नोरिंग रोची तो यहाँ आमर सोशल एक्टिविटी उपर भी इफेक्ट पकाए केमती आमपाई अन्य माने केमती हैरान होती। प्रथम तो जदि अधिका स्नोरिंग होची आपण फैमिली मेंबर्स माने डिस्टर्ब होचंती किंतु आमर आउटसाइड आमर सोसाइटी लोक मैंने कि आम सोसाइटी केमती एफेक्ट होची यार पाई ना सपोज आपणकर घुंगुड़ी मारे निद प्रॉपर है निद प्रॉपर ना आपणकर कर आपणकर माने वर्क प्रोडक्टिविटी उपरे एवं एटा लैक ऑफ कंसंट्रेशन देखा दे थाए। कंसंट्रेशन ना आप कौन काम को प्रॉपरली प्लानिंग रे करि परिबेनी प्रॉपरली कंप्लीट करि परिबेनी एंड आउ कौन हुए ना बेले बेले जेहेतु राति निदटा कंप्लीट न होता है आमको बेले बेले दिन टाइम निद लगे और से टाइम जब आम ड्राइव करुवा बेले बेले गोटे फिक्स पोजिशन रे गोटे कंटिन्यूअस काम चलती गोटे बसिकी फिक्स पोजिशन रे आपण मैंने ऑब्जर्व करेंगे सपोज बेले बेले ऑफिस रे आम काम करूँ आमको निद लगी जाए तो सहीटा कौन हुए ना आम वर्क प्रोडक्टिविटी उपर इफेक्ट पकाए एंड बेले बेले कौन हुए ना आम ड्राइव करुवा तो से भी इफेक्ट पकाए ड्राइविंग टाइम रे आमको निद लगी जाए और निद लगे कौन हम ना एक्सीडेंट हम जोटा कि आमर माने स्नोरिंग आम कि साइड वाइज आम सोसाइटी आम जो बाहर साइड लोक रोचंती से भी केमिति एफेक्ट करे थाए। तो ये आप जानते स्नोरिंग आसे कहीं ना स्नोरिंग आसे केवल आपणकर पार्शियल क्लोजिंग ऑफ योर अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। आपणकर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट जदि किसी ब्लॉकेज रोची तो एयर पैसेज क्लीयर न हो पारुची तो यहाँ आपणकर स्नोरिंग क्रिएट करता है। तो से कि आपण प्रथमते आपणकर निजर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट क्लीयर करने फोकस करूँ कि गोटे डॉक्टर को कंसल्ट करूँ। थैंक यू।